मुकेश जी आपके लिए शायरी है, ज़रा ध्यान सुनिएगा। बड़े प्यार से आपके लिए मैंने लिखा है। शायरी का अगर एक लाइन भी अच्छा लगेगा तो ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हमें आपकी जान नहीं सिर्फ साथ चाहिए, हमें आपकी जान नहीं सिर्फ साथ चाहिए, सच्चे प्यार का सिर्फ एक एहसास चाहिए। जान तो एक पल में दी जा सकती है, जान तो एक पल में दी जा सकती है, पर हमें आपकी मोहब्बत आखिरी सांस तक चाहिए, हमें आपकी मोहब्बत आखिरी सांस तक चाहिए।